बिकॉज अगर आप वर्कआउट तो करते होगे तो आपको प्री या पोस्ट मील की बेनिफिट तो पता होंगे। वैसे ही आपको अगर आप वर्कआउट से 1 घंटे पहले 2 बनाना खा लेते हो तो आपको इनफ एनर्जी मीन्स कि आपको इंटेंस एनर्जी प्रोवाइड करेगी कि आप 90 मिनट तक इंटेंस वर्कआउट कर सकते हो रेगुलर विदाउट स्टॉपिंग। ये आपके बॉडी गेनिंग में हेल्प करता है। सेकंड, ये आपको मतलब एनर्जाइज फील करेगा ड्यूरिंग अ वर्कआउट। आप कभी लो फील नहीं करोगे एनर्जी लेवल ड्यूरिंग अ वर्कआउट। अगर आपको ऐसी कुछ फैक्ट चाहिए फूड के रिलेटेड या कुछ फिर एक्सरसाइज के रिलेटेड, मुझे कमेंटेड करना। फॉर मोर हेल्थ वीडियो सब्सक्राइब आवर चैनल फिट एवर।